भारत का एक ऐसा पेड़ जिसे मिलती है Z+ सिक्योरिटी। हर साल इसकी देखभाल में खर्च होते हैं 15 लाख रुपए। सुनकर थोड़ा अजीब लग रहा होगा, लेकिन बता दें कि इस पेड़ की सुरक्षा में 4 गार्ड हर वक्त तैनात रहते हैं। इस पेड़ का मूल बिहार के गया जिले में है, हालांकि मध्य प्रदेश में भी इसे लगाया गया है। यह पीपल का पेड़ है और कितना मूल्यवान है, इसे इसी बात से समझा जा सकता है कि हर साल मध्य प्रदेश सरकार इसकी सुरक्षा में 12 से 15 लाख रुपए खर्च कर देती है। बता दें कि यह पेड़ 15 फीट ऊंची लोहे की जाली के बीच रखा गया है। इसका नाम बोधि वृक्ष है। इस पेड़ की देखभाल खुद कलेक्टर की निगरानी में की जाती है। टैंकर से पेड़ को सींचा जाता है। यह पूरी तरह सुरक्षित रहे, इसका ख्याल रखा जाता है। अगर पेड़ का एक पत्ता भी सूख जाए तो हर कोई परेशान हो जाता है। देश ही नहीं, विदेश से भी टूरिस्ट इसके दर्शन